So hello everyone, a very good morning to all of you. Welcome back once again to the session of government schemes. In this session, I will bring to you another very important scheme, jiska naam hai Pradhan Mantri Awas Yojana Urban. So this scheme guys was launched in 2015, isko 2015 mein launch kiya gaya tha by the government of India. So in this session, we will discuss this. But before we begin, do subscribe to our channel and press the bell icon. And also you can join our Telegram group फॉर डेली क्विजेस. जल्दी से टेलीग्राम क्विज ज्वाइन कर लो, डेली क्विज आती है, काफी बेनिफिशियल है आपके एग्जाम्स के लिए. एंड दिस इज द स्कीम दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस टुडे, प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन. सो फर्स्ट ऑफ ऑल गाइज, लेट अस ट्राई टू डिस्कस द ऑब्जेक्टिव ऑफ द स्कीम. सो फर्स्ट, वी आर डूइंग दोस थिंग दैट वी कैन डू एफर्टलेसली, बिना किसी एफर्ट के हम इन चीजों को कर सकते हैं. देन वी विल मूव ऑन टू दोस पार्ट दैट वी हैव टू रिमेंबर और यू हैव टू मेमोराइज. ओके, सो इफ यू टॉक अबाउट द नेम ऑफ द स्कीम, सो व्हाट इज द नेम? प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन. सो देर आर टू वर्ड्स, आवास एंड अर्बन. सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ आवास? आवास मींस व्हाट? हाउस. आवास का मतलब क्या होता है? हाउस. एंड अर्बन का मतलब यह है कि दैट द स्कीम इज फॉर द अर्बन पीपल. राइट, सो दिस इज वेरी क्लियर. द ऑब्जेक्टिव इज वेरी क्लियर दैट दिस स्कीम इज ऑल अबाउट प्रोवाइडिंग हाउसेस इन द अर्बन एरियाज टू ऑल द पीपल. सभी लोगों को घर प्रोवाइड कराने के लिए इस स्कीम को लॉन्च किया गया था इन द अर्बन एरिया. सो आई होप द ऑब्जेक्टिव इज क्लियर. दिस इज वेरी सिंपल. सो द ऑब्जेक्टिव इज टू प्रोवाइड पक्का हाउसेज टू ऑल द एलिजिबल हाउस होल्ड इन अर्बन एरियाज बाय द ईयर 2022. एंड रिमेंबर द टारगेट ईयर ऑल्सो 2022 रखा गया है इसका टारगेट. सो 2022 तक जितने भी अर्बन हाउस होल्ड है उन सबको पक्के हाउस प्रोवाइड कराए जाएंगे अंडर द स्कीम प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन. ओके, and since we are talking about the urban areas, so what will be the ministry? Ministry kya honi chahiye? Ministry of Housing and Urban Affairs. Because since we are talking about the urban people, so this scheme is implemented by the Ministry of Housing and Urban Affairs, which is headed by Mr. Hardeep Singh Puri, and he is also the Minister of Civil Aviation. I hope you know this. Okay, and coverage ki baat kare to coverage mein bhi aapko kuch bhi yaad rakhne ki zarurat nahi hai. Sara urban ilaka, all the urban area, entire urban area is covered under the scheme. So the mission covers the entire urban area consisting of statutory town, notified planning areas, development authorities. So basically ye kehna cha rahe hain that entire urban area is eligible to get the benefit under the scheme Pradhan Mantri Awas Yojana Urban. Okay, so I hope guys aapko ye cheeze clear hai. And what is the definition of beneficiary family? Isko bhi yaad karne mein itna load nahi hai, that's very easy to remember. So, एक बेनिफिशियरी फैमिली में कौन कौन होंगे? हस्बैंड वाइफ, अनमैरिड सन और अनमैरिड डॉटर्स. ठीक है, इसके अलावा फैमिली में कोई भी मेंबर ऐसा नहीं होना चाहिए जिसके पास, जिसके नाम पे ऑलरेडी एक पक्का हाउस है. ऑब्वियसली अगर फैमिली में किसी भी मेंबर के नाम पे पक्का हाउस होगा देन वाई विल गवर्नमेंट प्रोवाइड बेनिफिट टू दैट फैमिली. ओके, सो रिमेंबर दिस ऑल्सो. एंड वन इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट कोई भी अगर एडल्ट अर्निंग मेंबर है दैट मेंबर कैन बी ट्रीटेड एज अ सेपरेट हाउस होल्ड. एंड एडल्ट अर्निंग मेंबर can be treated as a separate household. Okay, so this is the definition of beneficiary family. I hope isme koi problem nahi hai, ye bilkul clear hai. And now let's move on to the things that you have to remember. In fact aapko ek cheez aur hai jo yaad rakhne ki zarurat nahi padegi. 2015 since 2015 mein kafi sari scheme launch hui thi, atal pension yojana bhi launch hui thi. So ek list bana lo 2015 ki sari schemes ki, kyunki 2015 mein bahut sari important schemes launch hui hain जो कि मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा भी दी है कई सारी, और भी कई सारी है जो कि इन फ्यूचर में लेके आऊंगा. सो एक लिस्ट बना लो 2015 के स्कीम की, वो सारी की सारी उस लिस्ट बना के याद कर लोगे तो आपको इंडिविजुअली ईयर याद रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी. ये वाली स्कीम भी 2015 में ही लॉन्च हुई थी. ओके, सो नाउ द थिंग्स टू रिमेंबर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स टॉक अबाउट द फीचर्स ऑफ द स्कीम. सो दीज आर सम बेसिक फीचर्स दैट यू आर सीइंग हियर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वेदर हाउसिंग यूनिट्स विद वॉटर, किचन, इलेक्ट्रिसिटी एंड टॉयलेट. जो हाउसिंग यूनिट प्रोवाइड कराए जाएंगे ऑल वेदर के, ऐसे नहीं कि गर्मी में तो ठीक है, सर्दी में ठीक है, बारिश आती गिर गया, ऐसा हाउस प्रोवाइड कराने का कोई सेंस नहीं है. सो ऑल वेदर हाउसिंग यूनिट्स विद वॉटर, किचन, इलेक्ट्रिसिटी एंड टॉयलेट विल बी प्रोवाइडेड. वुमेन एम्पावरमेंट कैसे होगी इसमें? क्योंकि गाइज इसके अंदर ये प्रोविजन है कि जो घर प्रोवाइड कराया जाएगा टू द बेनिफिशियरी फैमिली, उसमें से जो वो घर होगा वो किसके नाम पे होगा? उस फैमिली में जो वुमेन होगी उसके नाम पे होगा, या फिर जॉइंटली जॉइंट होल्डर्स होंगे, हस्बैंड और वाइफ दोनों. ओके, सो इस तरीके से इसमें वुमेन एम्पावरमेंट की बात करी है. नेक्स्ट, बेटर क्वालिटी ऑफ लाइफ फॉर अर्बन पुअर. ऑफकोर्स अगर हमारे पास अच्छा घर होगा, एक पक्का घर होगा, हमें रोड पे नहीं रहना पड़ेगा, देन आर लाइफ विल बी बेटर. राइट, सिक्योरिटी होगी टेन्योर की, एंड एडिक्वेट फिजिकल एंड सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर विल बी प्रोवाइडेड. सो दीज आर सम बेसिक फीचर्स ऑफ द स्कीम. इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो घर होगा वो किसके नाम पे होगा? महिला के नाम पे होगा,
the घर विल बी रजिस्टर्ड, द हाउस विल बी रजिस्टर्ड इन द नेम ऑफ फीमेल मेंबर ऑफ द फैमिली, ठीक है, या फिर जॉइंटली भी होल्ड किया जा सकता है. एंड दीज आर द फोर कॉम्पोनेंट गाइज. सो इट वॉज लॉन्च इन द ईयर 2015, रिमेंबर दिस, 2015 में लॉन्च हुई थी, बाकी कई सारी स्कीम्स की तरह. एंड दीज आर द फोर कॉम्पोनेंट्स: इन सिटू स्लम रीडेवलपमेंट, क्रेडिट लिंक सब्सिडी स्कीम, affordable housing in partnership and beneficiary led construction. So these are the four components. So now let us discuss these four components because these are very important. इनके सबके बारे में थोड़ा थोड़ा सा हमें पता होना चाहिए. So first of all, in situ slum redevelopment, इसमें क्या होगा, central assistance provide कराया जाएगा of rupees 1 lakh for all the houses built for eligible slum dwellers. जो slum dwellers के लिए घर बनाए जा रहे हैं, आपके घर के आसपास भी अगर आप किसी अर्बन इलाके में रहते हैं तो आपने देखा होगा कि जो अर्बन ड्वेलर्स है उनके लिए बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनाई जा रही हैं, तो उस बिल्डिंग के बनाने में सेंट्रल असिस्टेंस प्रोवाइड कराई जाएगी ऑफ रुपीज 1 lakh ईच हाउस, घर एक घर के लिए. ओके, नेक्स्ट इज अफोर्डेबल हाउसिंग इन पार्टनरशिप. अगर मैं खुद से अपना घर खरीदने जाता हूं, ठीक है, देन गवर्नमेंट विल प्रोवाइड मी 1.5 lakh पर EWS हाउस. मतलब जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन फैमिली है अगर वो घर खरीदने जाते हैं, देन सेंट्रल गवर्नमेंट विल प्रोवाइड रुपीज 1.5 lakh पर EWS हाउस टू बिल्ड दैट घर. ओके, एंड बेनिफिशियरी लेट कंस्ट्रक्शन में क्या होगा, इसमें भी वही है कि अगर कोई EWS पर्सन है वो अपना घर कंस्ट्रक्ट करना चाहता है या फिर उसको रीडेवलप करना चाहता है या फिर उसके अंदर कुछ चेंजेस करना चाहता है, देन ऑल्सो सेंट्रल असिस्टेंस विल बी प्रोवाइडेड अप टू रुपीज 1.5 lakh पर EWS हाउस. राइट, सो द सेंट्रल असिस्टेंस अप टू रुपीज 1.5 lakh इज प्रोवाइडेड टू द एलिजिबल फैमिलीज बिलोंगिंग टू EWS कैटेगरीज. रिमेंबर वन थिंग दैट इन सेकेंड एंड थर्ड कॉम्पोनेंट द फैमिली शुड बी इकोनॉमिकली वीक. ओके, then only this benefit will be provided, and that's very important part, that's very important component, credit linked subsidy scheme. ek credit linked subsidy scheme hai jisme char categories hai: EWS, LIG, lower income group, middle income group 1 and middle income group 2. aapko iska ye household income ka jo limit hai ye aapko yaad rakhna hai, it can be asked in your exam. so for EWS income limit can be up to rupees 3 lakh For LIG 3 to 6 lakh, for MIG it is 6 to 12, for MIG 2 it is 12 to 18 lakhs, right? And interest subsidy kitni provide karai jayegi? To EWS and LIG it is 6.5% from the government side, while for MIG and MIG 2, MIG 1 and MIG 2 it is 4% and 3% respectively. Okay, iske alawa aapko isme se kuch bhi yaad nahi rakhna, just remember two things: the household income ki limit and the interest subsidy that is provided by the government. Aur agar तीसरी चीज याद रखना चाहते हो तो मैक्सिमम लोन टेन्योर याद रख लो कितना है, 20 साल का. इसके अलावा यू डोंट हैव टू रिमेंबर एनीथिंग फ्रॉम दिस फिगर, फ्रॉम दिस स्लाइड, राइट? जस्ट रिमेंबर दीस थ्री थिंग्स: हाउस होल्ड इनकम एंड इंटरेस्ट सब्सिडी एंड द मैक्सिमम लोन टेन्योर. ओके, सो दिस इज अबाउट द फोर्थ कॉम्पोनेंट. नाउ जो प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन है, दैट वॉज इन न्यूज. हालांकि ये न्यूज इतनी रिसेंट नहीं है, बट यस, दे कैन बी आस्क्ड इन योर एग्जाम. सो एक नेशनल अर्बन हाउसिंग फंड लॉन्च किया गया था और ₹60,000 करोड़ टू सपोर्ट in building the houses under Pradhan Mantri Awas Yojana Urban. There is one portal which is known as CLSS Awas Portal, जिसके through अपनी subsidies के बारे में जानकारी ली जा सकती है, जिसके through अपने loans के बारे में जानकारी ली जा सकती है. There is one campaign जिसका नाम है अंगीकार campaign, that was launched to focus on adopting best practices like water conservation, water management for the beneficiaries. जो beneficiaries है उनको केवल घर देने से guys नहीं होगा, उनका waste management, water management, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई, इन सभी चीजों का भी ध्यान रखना पड़ेगा. सो फॉर दैट, फॉर अडॉप्टिंग बेस्ट प्रैक्टिसेस इन दैट सम केसेस, अंगीकार कैंपेन वाज लॉन्च्ड. एंड देयर इज वन ग्लोबल हाउसिंग टेक्नोलॉजी चैलेंज, इट वाज लॉन्च्ड टू आइडेंटिफाई इन मेनस्ट्रीम अ बास्केट ऑफ इनोवेटिव कंस्ट्रक्शन टेक्निक. बेसिकली ये चैलेंज था जो कि इनोवेटिव कंस्ट्रक्शन को इन्वाइट कर रहा था, और उसमें से अगर जो अच्छा कुछ लगा था तो वो गवर्नमेंट ने अडॉप्ट भी किया था इन कंस्ट्रक्टिंग द हाउस इन अंडर प्रधानमंत्री आवास योजना. And guys, this is the progress as per the official website of Pradhan Mantri Awas Yojana Urban. As on 14th September 2020, 2020, 14 September tak ka ye update hai. So till now, overall sanctions has been given for 1.08 crore houses. Okay, demand kitni thi? 112.2, sanction 107.7, which is approximately 1.08, and it is in lakhs. Okay, so it is approximately 1.08 crores. Grounded are 66.6 lakh, completed are 37.4 lakhs. Okay, so आपको इस स्लाइड में से क्या याद रखना है, that you have to just remember this thing that 1.08 crore houses are already sanctioned under Pradhan Mantri Awas Yojana till September 2020. Okay.
एंड देर इज वन अफोर्डेबल रेंटिंग हाउसिंग कॉम्प्लेक्सेस। ये बिल्कुल रिसेंट न्यूज में था, कोरोना वायरस की वजह से जो माइग्रेंट्स हैं वो अपने शहरों को छोड़ के अपने घर जाने लगे, तो जब वो वहां पहुंचे तो उनके पास रहने की दिक्कत होने लगी। सो फॉर दैट गवर्नमेंट हैज लॉन्च्ड अफोर्डेबल रेंटल हाउसिंग कॉम्प्लेक्सेस, ताकि जो वो माइग्रेंट्स वापस जा रहे हैं उनको रहने की जगह मिल सके। अब इसमें होता क्या है, जो ऑलरेडी गवर्नमेंट के कुछ लोकेशन है, कुछ ऐसे घर है जो कि गवर्नमेंट के हैं, उनको कन्वर्ट कर दिया जाएगा इनटू अफोर्डेबल रेंटल हाउसिंग कॉम्प्लेक्सेस। और इसके अलावा कुछ बेनिफिट्स भी और इसके अंदर प्रोवाइड कराए जाएंगे अगर कोई माइग्रेंट अपना घर खुद बनाना चाहता है तो। ओके, सो दिस इज द वेरी रीसेंट आफ्टर ये कोरोना वायरस के बाद ये लॉन्च किया गया था। ओके, सो गाइस दैट्स इट अबाउट द स्कीम। आई होप आपको ये स्कीम क्लियर है, एंड इफ देर आर एनी डाउट्स यू कैन आस्क मी इन द कमेंट सेक्शन। नाउ लेट्स मूव ऑन टू द क्वेश्चन दैट कैन बी आस्क्ड इन योर एग्जाम। एंड गाइस आई होप आपको वॉइस क्लियर है। यस, नाउ क्वेश्चन नंबर वन इज When was the PM Awas Yojana Urban Scheme launched? So guys, this scheme was launched with the Atal Pension Yojana in the year 2015. 2015 mein Atal Pension Yojana ke saath isko launch kiya gaya. Question number 2 is name the campaign that was launched to focus on adopting best practices like water conservation, waste management for beneficiaries under the Pradhan Mantri Awas Yojana Urban. So this campaign guys is Angikar campaign. Option A, Angikar campaign is the correct answer. Once again, now let's move on to question number 3. So under affordable housing in partnership component, how much financial assistance is provided per EWS house by the central government? जो affordable housing in partnership वाला component था, उसमें EWS house को कितना component, कितना amount provide कराया जाएगा? So the amount guys is what? Option C, rupees 1.5 lakh. And in the beneficiaries in partnership with construction, जो construction वाला portion था, component था, उसमें भी 1.5 लाख प्रोवाइड कराए जाएंगे टू द ईडब्ल्यूएस फैमिलीज, राइट? व्हिच मिनिस्ट्री इज इंप्लीमेंटिंग द स्कीम? सो द मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स, द वेरी इजी क्वेश्चन कि इसको कौन लॉन्च इंप्लीमेंट कर रहा है, मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स, बिकॉज दिस स्कीम इज ऑल अबाउट द अर्बन एरियाज। सो जहां पे अर्बन एरियाज की बात आएगी, विल मार्क द आंसर एज मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स विदाउट एनी कंफ्यूजन। ओके, एंड द क्वेश्चन नंबर 5, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट वन ऑफ द कॉम्पोनेंट्स अंडर प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन? इसमें से क्या कंपोनेंट नहीं है? सो इंस्टीट्यूट स्लम रीडेवलपमेंट इज द कंपोनेंट, क्रेडिट लिंक सब्सिडी स्कीम, अफोर्डेबल हाउसिंग इन पार्टनरशिप, बेनिफिशियरी लेड कंस्ट्रक्शन, सो ऑल ऑफ द फोर आर द कंपोनेंट्स। बाय इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम जैसा कोई कंपोनेंट नहीं है इसके अंदर, इसमें सब्सिडी प्रोवाइड कराई जाती है। सो देयरफॉर द करेक्ट आंसर गाइज इज वॉट? ऑप्शन ई। ओके, ऑप्शन ई विल बी द करेक्ट आंसर। ऑलराइट, सो गाइज दैट्स इट फॉर द सेशन टुडे। आई होप यू लाइक इट। फॉर मोर अपडेट्स डू सब्सक्राइब टू आवर चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। और ये सेशन कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताना। और ये जो गवर्नमेंट स्कीम की सीरीज हमारी चल रही है, ये आपको कैसी लग रही है प्लीज कमेंट करके जरूर बताया करें। आपको समझ में आ रहा है? इसमें हम आपको कोशिश कर रहे हैं कि कुछ नए तरीके से गवर्नमेंट स्कीम को याद कराया जाए। सो आई होप आपको ये जो नया तरीका है वो अच्छा लग रहा है, एंड इन फ्यूचर यू विल सपोर्ट अस। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। मिलते हैं कल के सेशन में। गुड बाय, टेक केयर एंड गॉड ब्लेस।